अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, क्या हाल है जी। उम्मीद करना तुम सारे ठीक ठाक हो। तुसा ने तो मेरा यूट्यूब चैनल DR आसिफ रज़ा ते मैं आसिफ रज़ा। दोस्तों अज विलाग करें शुरू, लेकिन विलाग शुरू करने को पहले मेरी तमाम दोस्तों को रिक्वेस्ट है, अगर तुम सारे चैनल से नवे तो बराए मेहरबानी सारे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो। तो वल करें अज की वीडियो शुरू। तो जिमें कि तो पता है कि सारे इलाके बारिशों का सीज़न शुरू किया हुआ है। पहले भी काफ़ी बारिशें थी तो हूँ भी मज़ीद बारिशें शुरू थी गई। पिछली वीडियो डिठा तो बहुत काफ़ी बारिश हुई, तो अज भी हूँ भी काफ़ी बहुत ज़्यादा जरा बारिश हुई है। तो हूँ अज का मौसम हूँ तो कहने से कि हूँ का सीज़न जरा हूँ क्या थी मन है कि बी बारिश आमने ये कहना आओ दिखे ने 1 2 3 चेक करो सही मौसम चेक करो। हूँ 1 घंटा पहले काफ़ी ज़्यादा बारिश है, तो हूँ वाला मौसम देगी ना तो किमें लगता कि उन्हें दोबारा बारिश आ सी या कौन। ठंडी ठंडी हवा लगती है, दरख्त हैं देखो माशाल्लाह खूबसूरत सुहाने लग रहे। तो फाइनली जनाब हम राइट 5 मिनट के बाद बारिश जी ना वो शुरू थी चुकी है। और तो दिखेने बारिश 1 2 3 गो। और सही है देखो बारिश शुरू थी चुकी है, बूंदा बांदी एर देखो सही। ये मौसम देखो ये बारिश थी नहीं खड़े मिनट ये देखो सही। हम तो आपको नज़र अंदा पे थी कि बारिश शुरू थी चुकी। फ़िलहाल ज़्यादा तेज़ गई नहीं, हल्की हल्की बारिश जड़ी वो शुरू थी चुकी है। ये तो है सही सीन।